अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जी। तो आज हम बनाएंगे वनीला स्पंज केक, जिसकी बहुत ही आसान सी रेसिपी है, विदाउट बीटर विदाउट अवन। चलें तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने 2 एग लिए हैं, जिसकी सफ़ेदी जो है पहले मैंने इस बीटर में ऐड की है। उससे पहले मैंने 1 मिनट तक बीट किया है। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने इसमें ना रखी थी, वो जर्दी मैंने इसमें ऐड की है। इसके छींटे बहुत उड़ रहे थे तो मैंने इस पर हाथ रख दिया है। अंडों को जो है 2 मिनट तक बीट करने के बाद जो है इसमें अब ऐड कर 1/3 कप चीनी ऐड करेंगे। 1/4 हिस्सा 1 कप से निकाल कर ऐड करेंगे चीनी इसमें। और इसमें ऐड करेंगे 3 टेबल स्पून के करीब ऑयल। इसे 5 मिनट तक बीट करने ताकि क्रीमी सा हो जाए टेक्सचर इसका। आप देख सकते हैं इसे मैंने बीट कर लिया है और ये क्रीमी सा है। आप देख सकते हैं इधर मैं अब जो है बाउल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप देखिए इसे इसी तरह आपने भी करना है। अब इसमें हम शामिल करेंगे मैदा। 1 कप मैदा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बहुत ही आसानी से विदाउट बीटर के बन जाता है स्पंज केक। इसमें मैंने मैदा शामिल किया है। मैदे को जो है हल्के हाथों में इसमें मिक्स करेंगे स्पैचुला या स्पून की मदद से। इसे नहीं बीट करना है। और आप देख सकते हैं मैं एक ही साइड में इसे मिक्स करते जा रही हूँ। आपने भी एक ही साइड में मिक्स करना है। अगर हम दोनों साइड से मिक्स करेंगे तो जो है बैटर बैठ जाता है, फिर इससे केक हमारा फूलता नहीं है। इधर जो है मैंने 1 पिंच सॉल्ट ऐड किया है, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर ऐड किया है। बेकिंग सोडा नहीं ऐड की, बेकिंग पाउडर ऐड किया है 1 टीस्पून। और 1 पिंच इसमें मैंने ऑरेंज कलर ऐड किया है। आप येलो कलर ऐड कीजिएगा। मेरे पास नहीं था तो मैंने ऑरेंज कलर ऐड कर लिया है। इधर आप देख सकते हैं ये अच्छे से जो है बैटर रेडी हो गया हमारा। अब थिकनेस इसकी देख सकते हैं। इधर जो है अब इसे हम साइड में करेंगे। इधर मैंने ये मोल्ड लिया है, पतीली में बना सकते हैं। बुरुश या हाथों की मदद से ऑयल जो है अच्छे से आपने ग्रीस करना है इस पर। आप देख सकते हैं मैंने इसके किनारों पर भी अच्छे से किया है ताकि केक जो है हमारा इजी बाहर निकल आए। अगर आप लोगों के पास बटर पेपर वगैरह ना हो तो फिर आप लोग जो है इसके बगैर भी आप लोग जो है केक अच्छे से बेक कर सकते हैं। आप लोगों को मैंने पिछली वीडियो में दिखाया हुआ है, क्योंकि मैं जो है कम ही यूज़ करती हूँ बटर पेपर वगैरह। मोल्ड में बैटर ऐड करेंगे। इधर जो है बैटर मैंने ऐड कर लिए 3 से 4 मरतबा जो है आप काउंटर पे हल्के से इसे टेप करें ताकि इससे जो है बबल्स नहीं बनते केक में। आप इधर देख सकते हैं कि इधर मैंने जो है डिक्चर रखा है जिसमें हम बेक करेंगे। उसे मैंने 10 मिनट पहले प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। अगर आप लोगों के पास स्टैंड है तो स्टैंड रख दें, वरना ईजी है कि आप अपना पतीले का जो है ढक्कन रख दें, इससे भी अच्छे से बेक हो जाता है। और चूल्हे पे आप देख सकते हैं मैंने कुछ भी और नहीं रखा था, सिर्फ जो है मैंने पतीला रखा है, उसी से हम बेक कर रहे हैं। कोई तवा वगैरह नहीं रखना पड़ता, ये इजी बेक हो जाता है। इधर जो है 30 मिनट हो गए थे। अब मैंने जो है इसे कवर हटाया, आप देख सकते हैं। अब जो है टूथपिक की मदद से हम इसे देखेंगे कि ये बेक हो चुका है अच्छे से या नहीं। इधर जो है केक मेरा बेक हो गया था, लेकिन आप देख सकते हैं इस पर कलर जो है नहीं आया था। तो इसीलिए जो है मैं 10 मिनट और इसे रखूँगी दम वाली आंच पर। आपने केक बेक करना है और इसे जो है मैं बेक करूँगी 10 मिनट तक, ताकि जो है ये अच्छे से इस पर कलर आ जाए। अगर आप भी मेरी तरह खतरों की खिलाड़ी हैं तो फिर आप जो है इसे ही पतीले में जो है जिस तरह मैं रख रही हूँ केक मोल्ड वगैरह, तो आपने भी इसी तरह करना है। अगर नहीं तो फिर आपने एहतियात बहुत करनी है, क्योंकि जो है पतीला जो है बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो हाथ ना जल जाए, इसलिए आपने ध्यान देना है ये। इधर जो आप देख सकते हैं 10 मिनट हो गए थे तो अब पतीले में से मैंने केक को निकाल दिया। इस पर कलर भी आ गया है। अब इधर लाइट चली गई थी तो जो है मैंने मोबाइल की टॉर्च से जो है इस पर काम चलाया है। लास्ट में आप देख सकते हैं इसका जो है थोड़ा सा लुक अच्छा नहीं आ रहा केक का। केक को जब मैंने पतीले में से निकाला था 10 मिनट के लिए मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था। फिर नाइफ़ की मदद से इसके साइड जो है मैंने अलग कर दिए थे। फिर आप देख सकते हैं ईज़ी जो है केक निकल आया है मोल्ड से। आप मोल्ड भी देख सकते हैं। इधर जो है बहुत ही ये स्पंज बना था, आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट है। इसे जितना मैं दबा रही थी लेकिन ये टूट नहीं रहा था। और केक जो है हमारा रेडी हो गया। आप देख सकते हैं ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बना था। इसका जो पेपर है वो मैं नहीं हटाऊँगी, ऐसे ही मैं इसे कट करूँगी। और ये पेपर भी ईज़ी निकल आता है, मैंने आप लोगों को हर वीडियो में भी दिखाया है। इधर जो है मैंने ना जी तो भाई इधर केक की आँखें चेक करें, 2 जो निकली हुई हैं। इधर देखें मैंने केक को जो है कट कर ली है और बहुत ही सॉफ्ट है। आप देख सकते हैं इसे मैं दबा रही हूँ अंदर की तरफ, लेकिन ये टूट बिल्कुल भी नहीं रहा और बहुत ही अच्छा ये सॉफ्ट स्पंज केक बना था। आप लोग भी ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें। अगर आप लोग इसमें फूड कलर नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप वनीला स्पंज भी इस तरह रेडी कर सकते हैं। बहुत ही ईज़ी है ये बनाना। विदाउट बीटर के देखिए हमने बहुत ही अच्छा जो है केक बना ली है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।